छोटी आज स्लाइम बनाएंगे। जल्दी चलो अदिति। अरे बाबा, पार्सल तो आ जाने दो। लो आ गया। क्या बात है, शैतान का नाम लिया और शैतान हाजिर। लेट्स अनबॉक्स इट। तो हमें मिले 4 डिफरेंट कलर के ग्लूज और एक एक्टिवेटर। तो सबसे पहले रेड कलर का मैं ग्लू ले रही हूँ और उसके 7 स्पून डालूंगी, फिर एक्टिवेटर का 2 स्पून और फिर